सो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज का व्लॉग होने वाला है एकदम धमाकेदार व्लॉग होने वाला है। तो आप सभी देख सकते हैं यहाँ पे मेरा व्लॉग चला हुआ है। ये घर वाले मेरा व्लॉग देख रहे हैं। तो आज के व्लॉग में हम, आप इसको जानते होगा, हम इसको लगवाने वाले, इंस्टॉल करने वाले एक्राफोबिक एग्जॉस्ट। इसकी आवाज़ भी सुनाऊंगा मैं आपको कैसी है। तो ये गरीब छोटे लोग देख सकते हो। तो चलिए गाइस, चलते हैं अभी हम नीचे को। तो आप सभी को तो पता है हम कहाँ जा रहे हैं। एक बार मैं आपको फिर से बता देता हूँ गाइस, हम जा रहे हैं अपनी एनएस को एक्राफोबिक लगाने। तो आपको मैं दिखाता हूँ एक्राफोबिक का साउंड, सुनाता हूँ गाइस मैं एक्राफोबिक की साउंड कैसी लगती हैं। क्लोथ्स। तो पीछे मेरी बहन भी चली हुई है, इसको आगे जाने देता हूँ। बाइक लगा लेता हूँ यहाँ पे। तो गाइस, जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, अभी भैया आए थे, उन्होंने शरबत वगैरह पिलाया, प्रसाद वगैरह दिया। गर्मी के टाइम पे मज़ा आ गया पी के, ठंडा है एकदम। तो मेरी बहन भी आ चुकी है पीछे से। बस उस चीज़ के लिए मैं इनका बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहूँगा, क्योंकि इतनी गर्मी में मज़ा आ गया भाई पी के ठंडा ठंडा शरबत। कैसे हैं आप? बढ़िया। तो गाइस, ये आप सब इनको जानते होंगे, प्रो राइडर पाशी। तो गाइस, ये खुलने जा रही है हमारी बाइक। ये रहा इसका ये वाला। ये रहा हमारा एनएस का एग्जॉस्ट। हल्का ही है नहीं। तो गाइस, ये हमने बेल्ट करवा लिया यहाँ पे। कुछ ऐसा लग रहा है हमारा एक्राफोबिक को भी। ये जब लगेगा यहाँ पे ऐसे करके, दिखाता हूँ आपको आगे कैसा लगता है। तो पहले मैं पानी पी लेता हूँ, प्यास लगी बढ़िया। तो गाइस, अभी हम हमारी बैंड पाइप बेल्ट वगैरह होके लग चुकी है। इस तरह से दिख रही है क्योंकि इसके पीछे मेरे को बहुत सारी परेशानियां झेलनी पड़ी है। तो फाइनली अब मैं यहाँ से भी फ्री होने वाला हूँ, ये करने वाला इसको फिट। आपको मैं एक बार इसकी आवाज़ सुनाता हूँ, बिना एक्राफोबिक के इसकी आवाज़ सुना एक बार, फिर आपको एक्राफोबिक लगा के आवाज़ सुनाता हूँ कैसी आती है। चेक करो एक बार। तो गाइस, इस टाइप की कुछ हमारी आवाज़ है। तो अभी तो एक्राफोबिक लगाया नहीं। एक्राफोबिक लगाने के बाद आपको मैं बताता हूँ किस टाइप की आवाज़ आती है। मतलब अभी बिना उसके आवाज़ इतनी अच्छी है, तो इसको लगाने के बाद कितनी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। चलिए गाइस, आपको बाकी आगे का व्लॉग दिखाता हूँ मैं, देखते हैं। तो गाइस, ये हमारा एक्राफोबिक का एग्जॉस्ट लग चुका है। चेक करके मेरे को कमेंट में बताना ज़रूर कैसा लगा है। बाकी एक बार इसकी आवाज़ सुनो। तो अभी मैं आपको एक बार इसकी एक्राफोबिक के बाद अब आपको मैं दिखाता हूँ डीवी किलर के साथ कैसी आती है इसकी साउंड। भाई चली को डीवी किलर बस। तो गाइस,
आपको अब मैं सुनाता हूँ इसकी डीबी किलर के साथ की साउंड। तो चलिए गए, चलते हैं अभी घर को। तो इस टाइप की कुछ साउंड आ रही है हमारी, देख सकते हैं आप। बहुत प्यारी साउंड आ रही है यार, कुछ भी बोलो, बहुत प्यारी साउंड है। यार साउंड है यार, माँ कसम बहुत प्यारी साउंड है इसकी। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं घर को। डीपी के में लगाया हुआ है क्योंकि मैं रिमूव नहीं करना चाहता इसको। सुनो आवाज, सुनो इसकी। भाई साहब बहुत प्यारी आवाज है यार, कुछ भी बोलो, बहुत प्यारी आवाज है। ओके सो फाइनली गाइस अभी मैं पहुंच चुका हूँ घर पे और आपको अब सुनाता हूँ मैं इसकी परफेक्ट डीबी किलर के साथ आवाज़। कर रैपर बात कर रहे। तो गाइस इस प्रकार की हमारी कुछ आवाज़ थी। तो गाइस हम ना आज का ब्लॉग हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग पे, तब तक के लिए बाय।